सब्सक्राइब कीजिए एरर 403 को और बेल आइकन को दबाइए हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हजारों सालों से इंसान कुत्तों को पालता आया है। जहां एक समय पर कुत्तों को इंसान अपने साथ या तो शिकार करने के लिए रखा करता था या फिर अपनी सुरक्षा के लिए, वहीं आज समय बदल गया है। आज के समय में दुनिया भर में ऐसे कुत्तों की नस्लें तैयार हो चुकी हैं जिनको इंसान केवल एक खिलौने की तरह ही रखता है, जिसका मकसद रखवाली करना या शिकार करना बिल्कुल नहीं है, बल्कि घर में एक खिलौने की तरह दिखना है। और इसी वजह से इनको टॉय डॉग भी कहा जाता है। वहीं ये आकार में किसी बिल्ली जितने छोटे या फिर उससे भी बहुत छोटे होते हैं, जिसके कारण लोग इनको देखकर कई बार चकित हो जाते हैं कि ये सच में कोई कुत्ता है या कोई बिल्ली। आज के इस वीडियो में हम दुनिया के 10 सबसे छोटे कुत्तों की बात करेंगे, जिसमें नंबर 10 पर है पग। इस नस्ल के प्रारंभिक इतिहास के बारे में कुछ ज़्यादा जानकारी तो नहीं है, लेकिन प्राचीन काल में चीन के शाही परिवार पग को पेट की तरह इस्तेमाल किया करते थे, जहां चीनी सम्राटों द्वारा पालतू पग को अत्यधिक महत्व दिया जाता था। जहां ये कुत्ते एक लग्जरी और बेहद ही सुरक्षित जीवन जिया करते थे। वहीं 16वीं शताब्दी की शुरुआत में इनको चीन से यूरोप लाया गया, जिसके बाद से ये पश्चिमी यूरोप में बहुत तेजी से लोकप्रिय हुए, जबकि 19वीं शताब्दी में ये ब्रिटेन की महारानी विक्टोरिया की पहली पसंद बन गए। ये आज के समय में भी बहुत से सेलिब्रिटीज की पहली पसंद है, जबकि साल 2004 के वर्ल्ड डॉग शो में पग को सर्वश्रेष्ठ डॉग के सम्मान से नवाजा गया। 10 से 14 इंच यानी करीब 25 से 36 सेंटीमीटर ऊंचा होने वाला ये कुत्ता वजन में 13 से 20 पाउंड यानी करीब 6 से 9 किलो का होता है, जबकि ये 12 से 15 साल तक जीवित रहता है। नंबर 9, पिगनीज। पिगनीज एक प्राचीन टॉय डॉग नस्ल है। इस नस्ल की उत्पत्ति भी पग्स की तरह चीन से मानी जाती है। वहीं इन दोनों को देखकर ये आसानी से समझा जा सकता है कि चीनी छोटे कुत्ते पसंद करते हैं। पिगनीज की ऊंचाई 6 से 9 इंच यानी करीब 15 से 23 सेंटीमीटर तक होती है, जबकि इनका वजन 7 से 14 पाउंड यानी करीब 3 से 6 किलो होता है। वहीं इनका जीवन काल 12 से 15 साल तक होता है। प्राचीन समय में चीन में इन कुत्तों को बहुत पवित्र माना जाता था, जिसके कारण सामान्य लोगों को इन कुत्तों के सामने झुकना पड़ता था। इतना ही नहीं, इन्हें अर्धदैव्य भी माना जाता था, जो आत्माओं को दूर रखा करते थे। वहीं इन कुत्तों को केवल चीनी शाही परिवार ही पाल सकते थे, और यदि कोई इन कुत्तों को चुरा लेता था या ऐसी कोशिश करता था तो उसको मौत की सजा दी जाती थी। 1860 में जब अंग्रेजों ने चीनी शाही पैलेस को जीत लिया था, तो उस समय चीनी गार्ड्स को इन कुत्तों को मारने का आदेश दिया गया था, ताकि वो विदेशी शैतानों के हाथ में ना जा सके। पर उस समय उनमें से 5 पिगनीज बच गए, जिनको रानी विक्टोरिया को दे दिया गया। ऐसा माना जाता है कि आज के समय में दुनिया भर में मौजूद पिगनीज इन्हीं के वंशज हैं। नंबर 8, बुलांका। बुलांका एक रशियन डॉग ब्रीड है, जिसको रूस के मॉस्को और सेंट पीटर्सबर्ग में 18वीं शताब्दी में विकसित किया गया था। ये नस्ल अपने प्यारे स्वभाव और बेहद ही सुंदर लुक्स के लिए जानी जाती है। इस नस्ल के कुत्ते दिखने में एक टॉय जैसे ही लगते हैं। बुलांकस करीब 7 से 10 इंच यानी करीब 17 से 25 सेंटीमीटर ऊंचा, जबकि 4 से 11 पाउंड यानी करीब 2 से 5 किलो तक वजनी होता है। वहीं इनकी उम्र करीब 12 से 16 साल होती है। इसके शरीर पर लंबे, घने और मोटे बालों की एक परत होती है, जो घुंघराले होने की वजह से इतने बड़े नहीं दिखते हैं। वहीं इनका गोल चेहरा और छोटी पूंछ इनको एक सुंदर पेट बनाती है। ये कुत्ते बहुत से रंगों में पाए जाते हैं, जिसमें काला, भूरा और सफ़ेद आम हैं। वैसे ये बहुत से रंगों में आपको मिल सकते हैं। हाल के दिनों में बुलांका नस्ल को और अधिक प्रसिद्धि मिली, जब प्रिंस ऑफ इंग्लैंड विलियम्स और उनकी पत्नी कैट मिडल्टन ने इनको अपने पेट के रूप में चुना। नंबर 7, मैल्टीज। मैल्टीज डॉग टॉय डॉग ब्रीड समूह के छोटे कुत्तों में से एक हैं। इनके वंशज सेंट्रल मेडिटेरेनियन क्षेत्र में पैदा होने वाले कुत्तों से निकले हैं। वहीं इस नस्ल की उत्पत्ति और उसको ये नाम मेडिटेरेनियन आइसलैंड के देश माल्टा से मिला है। माल्टीज कुत्तों की नस्ल टॉय डॉग ब्रीड समूह की सबसे प्राचीन नस्लों में से एक है। वहीं इनका इतिहास कम से कम 2000 साल पुराना माना जाता है।
जिसका उल्लेख हमें ग्रीस, रोम और मिस्र की शुरुआती संस्कृतियों में मिला है। वहीं मिस्र की कलाकृतियों से भी हमें पता चलता है कि माल्टीज कुत्ते उस समय बहुत मूल्यवान माने जाते थे, जबकि प्राचीन ग्रीक काल में लोग अपने माल्टीज कुत्तों के लिए कब्रिस्तान भी बनाया करते थे। इतना ही नहीं, एरिस्टोटल ने इन कुत्तों का उल्लेख कई बार अपने लेखों में किया है। ये कुत्ते औसतन 8 से 10 इंच यानी 20 से 25 सेंटीमीटर ऊंचे होते हैं, जबकि वजन में ये 7 से 9 पाउंड यानी करीब 3 से 4 किलो तक होते हैं। वहीं इनका जीवन काल करीब 12 से 15 साल होता है। इस नस्ल के कुत्तों को बहुत ही सभ्य और निडर माना जाता है, जबकि इनको बहुत ही मिलनसार भी माना जाता है, जहां ये किसी से भी पहली बार मिलने पर बेहद ही अच्छा व्यवहार करते हैं। वहीं इनके शरीर पर मौजूद सफ़ेद और चमकदार बाल एक ग्लैमरस और रॉयल लुक देते हैं, जिसकी वजह से ये नस्ल 16वीं शताब्दी के अंत तक दुनिया के बहुत से शाही परिवार की महिलाओं के लिए एक पसंदीदा पेट बन गई थी, जहां वो महारानी एलिजाबेथ प्रथम, स्कॉटलैंड की रानी मैरी और महारानी विक्टोरिया की भी पहली पसंद थे। नंबर 6, बीवर टेरियर। बीवर टेरियर देखने में बेहद ही सुंदर और प्यारे लगते हैं, जिनको पहली बार इंग्लैंड में ब्रीड किया गया था। इनके लंबे, चमकीले और सीधे बाल होते हैं, जो आमतौर पर 3 रंगों में पाए जाते हैं, काला, भूरा और सफ़ेद, जबकि इनके चेहरे को देखकर लगता है मानो जैसे इनके मूछें हों। इतना ही नहीं, इनको बहुत ही अभिमानी भी माना जाता है। ये कुत्ते 7 से 9 इंच यानी करीब 18 से 23 सेंटीमीटर तक के होते हैं, जबकि इनका वजन 4 से 8 पाउंड यानी करीब 2 से 4 किलो होता है। वहीं इनकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी करीब 16 साल होती है। इस नस्ल के कुत्तों को बहुत ही आज्ञाकारी और वफादार माना जाता है, जबकि इनको बच्चों के लिए भी एक बेहतरीन ब्रीड माना जाता है। ये बहुत ही ऊर्जावान होते हैं, जो बहुत ज़्यादा खेलना पसंद करते हैं और आपके घर में हर जगह भागते रहते हैं। जिन लोगों ने कभी बिल्ली पाली होगी वो इन कुत्तों को आसानी से संभाल सकते हैं। नंबर 5, पोमेरेनियन। ये स्पिट्स प्रकार के कुत्तों की एक नस्ल है। वहीं पोमेरेनियन को ये नाम उत्तर पश्चिम पोलैंड और उत्तर पूर्व जर्मनी के पोमेरेनिया क्षेत्र से मिला है, जो इन कुत्तों का मूल निवास है। इन कुत्तों को अपने छोटे आकार की वजह से टॉय डॉग ब्रीड में रखा गया है। वैसे पोमेरेनियन बड़े स्पिट्स प्रकार के कुत्तों के ही वंशज हैं, विशेष रूप से जर्मन स्पिट्स के। 18वीं शताब्दी के बाद से इस नस्ल को बहुत से शाही मालिक मिले, जिसकी वजह से ये कुत्ते पूरी दुनिया में बहुत तेजी से लोकप्रिय हुए। 2 से 4 किलोग्राम यानी करीब 4 से 8 पाउंड तक वजन वाले पोमेरेनियन 6 से 11 इंच यानी 15 से 28 सेंटीमीटर तक ऊंचे हो सकते हैं, जबकि इनका जीवन काल 12 से 16 साल तक होता है। ये छोटे लेकिन बेहद ही ताकतवर कुत्ते होते हैं। शुरुआती समय में ये केवल काले और सफ़ेद रंग में पाए जाते थे, लेकिन 1888 में जब महारानी विक्टोरिया ने एक लाल पोमेरेनियन को अपना पेट बनाया, तो उसके बाद से इनके और रंगों की डिमांड भी बहुत तेजी से बढ़ गई। मौजूदा समय में आप इनको लगभग हर रंग में पा सकते हैं। नंबर 4, प्रजास्की कैरासारिक। प्रजास्की कैरासारिक, जिसको प्राग रैटर के नाम से भी जाना जाता है, चेक रिपब्लिक से आने वाला ये कुत्ता दुनिया के सबसे छोटे नस्ल के कुत्तों में से एक है, जिसको आप उसके मूल देश के बाहर मुश्किल ही देख पाते हैं। इन कुत्तों की नस्ल को वजन के हिसाब से दुनिया की सबसे छोटी कुत्तों की नस्ल माना जाता है, जबकि चिहुआहुआ को साइज के हिसाब से दुनिया के सबसे छोटे कुत्तों की नस्ल माना जाता है। ये कुत्ते बहुत ऊर्जावान, चंचल और दोस्ताना व्यवहार वाले होते हैं, जिनकी ऊंचाई 8 से 9 इंच यानी करीब 20 से 23 सेंटीमीटर होती है, जबकि इनका वजन 2 से 6 पाउंड यानी करीब 1 से 3 किलो तक होता है। वहीं इनका जीवन काल 12 से 14 साल तक होता है। इन कुत्तों के छोटे और चमकदार बाल होते हैं। वहीं ये आमतौर पर काले और ब्राउन रंग के बालों के साथ पाए जाते हैं, जो इनका नेचुरल कलर भी है। हाल ही में इस नस्ल के कुत्तों को अन्य रंगों में भी विकसित किया गया है। नंबर 3, यॉर्कशायर टेरियर। यॉर्कशायर टेरियर टेरियर प्रकार की एक छोटे कुत्तों की नस्ल है, जिसको 19वीं शताब्दी के दौरान यॉर्कशायर इंग्लैंड में कपड़ा मिलों में चूहे पकड़ने के लिए विकसित किया गया था। इस नस्ल के कुत्तों का अधिकतम वजन 3 किलो होता है,
जबकि इनकी ऊंचाई 5 से 7 इंच यानी करीब 13 से 18 सेंटीमीटर तक होती है। वहीं इनका जीवन काल 13 से 20 साल तक का होता है। इनके भूरे, काले और सुनहरे बाल इन्हें एक बेहतरीन लुक देते हैं। वहीं इन कुत्तों को दुनिया के सबसे ग्लैमरस कुत्तों की नस्ल में से एक भी माना जाता है, जबकि यूएस में ये दूसरे नंबर के सबसे लोकप्रिय कुत्तों की नस्ल भी मानी जाती है। पर एक बात जो बहुत ध्यान देने वाली है वो ये है कि इन कुत्तों को छोटे बच्चों वाले परिवार के लिए उपयुक्त नहीं माना जाता। यॉर्कशायर टेरियर का ऑस्ट्रेलियन सिल्क टेरियर जैसी अन्य नस्लों को विकसित करने में भी अहम योगदान रहा है। नंबर 2, चिहुआहुआ। चिहुआहुआ को दुनिया की सबसे छोटे कुत्तों की नस्ल माना जाता है। वहीं इसको ये नाम मैक्सिको के स्टेट ऑफ चिहुआहुआ से मिला है, जहां से इसकी शुरुआत को जोड़कर देखा जाता है। ये कुत्ते बहुत से रंगों के होते हैं, जबकि इनके बालों का साइज भी कई प्रकार का होता है, जहां ये छोटे और बड़े दोनों प्रकार के बालों के साथ आपको मिल सकते हैं। चिहुआहुआस को अमेरिकी महाद्वीप के सबसे पुराने कुत्तों की नस्ल माना जाता है। वहीं इनको इनके छोटे साइज की वजह से पूरी दुनिया में पसंद किया जाता है। जहां इस नस्ल को दुनिया की सबसे छोटे कुत्तों की नस्ल माना जाता है, वहीं इसको छोटे घरों में भी आसानी से रखा जा सकता है, जबकि ये छोटे बच्चों के साथ बहुत ज़्यादा फ्रेंडली व्यवहार करते हैं। ये कुत्ते इतने छोटे हैं कि इनका वजन 1 से 3 किलो या 3 से 7 पाउंड ही होता है, जबकि इनकी ऊंचाई 6 से 9 इंच यानी करीब 15 से 23 इंच होती है। वहीं इनका जीवन काल करीब 12 से 20 साल तक होता है। नंबर 1, रुस्की टॉय। रुस्की टॉय, जिसको रशियन टॉय भी कहा जाता है, ये सच में किसी खिलौने के आकार के ही होते हैं। ये दुनिया के सबसे छोटे कुत्तों की नस्ल में से एक है। ये कुत्ते लंबे और छोटे दोनों प्रकार के बालों के साथ पाए जाते हैं, जिन्हें लॉन्ग हेयर्ड और स्मूथ हेयर्ड कहा जाता है, जबकि इनके बालों का रंग भी कई प्रकार का होता है। इस नस्ल के कुत्तों का शरीर बहुत मजबूत होता है। ये कुत्ते साइज में 8 से 10 इंच यानी करीब 20 से 26 सेंटीमीटर तक के होते हैं, जबकि इनका वजन 3 से 6 पाउंड यानी करीब 1 से 2.5 किलो तक होता है, जबकि इनका जीवन काल करीब 12 साल का होता है। इन कुत्तों के छोटे होने का अंदाज़ा आप ऐसे लगा सकते हैं कि ये एक दिन में केवल 1/4 या फिर उससे भी कम ड्राई डॉग फूड ही खा सकते हैं। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं और अपने विचार कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर भी करें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आप भविष्य में आने वाले हमारे वीडियोस देख सकें। धन्यवाद।